A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12 accountancy. As you know very well, in the last few videos, we discussed the last chapter of part B, that is the cash flow statement. You know very well, every day we uploaded the two videos of accountancy. So in the first video of accountancy, you can see that we solved the question number 24. And you know very well ये question कितना बड़ा है, solution कितना बड़ा है. That's why in the last video we solved only the question up to the cash flow from operating activity. So let's we move to the in this video. First of all, we solve the questions, remaining questions, that is firstly we solve the cash flow from the investing activity, and thereafter we calculate the amount of cash flow from financing activity. And after preparation the whole cash flow statement, thereafter we will move to the next question, and this question will be related to the cash flow from financing activity. So let's we start the today's video, today's class. As you know very well, the question number 24, which are related to the Shalu Limited. In this question, first of all we calculate the cash flow from operating activity. And the answer of cash flow from operating activity of this question is rupees 2000. So after calculation of the cash flow from operating activities rupees 2000, let's we move to the calculation of the cash flow from investing activity, and thereafter the financing activities from the same question. So aapne already पार्ट ए सॉल्व कर दिया है, मतलब कैश फ्लो का ऑपरेटिंग एक्टिविटी कैलकुलेट कर लिया है, और ऑपरेटिंग एक्टिविटी का आंसर कितना आया था? आंसर आया था कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज. सो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी इज रुपीज 5000, इज रुपीज 2000. सो लेट्स वी मूव टू द सेकेंड एक्टिविटी. द सेकेंड एक्टिविटी इज इन्वेस्टिंग एक्टिविटी. And you know very well, in the investing activity you will see the two thing in the balance sheet. The first one is a non-current assets, that is a fixed asset, and number second is a non-current investment. Yani basically hamara focus kis pe rehta hai? Non-current assets pe rehta hai, jisme do cheeze include hoti hai, fixed assets or whether is a tangible or intangible, and number second is a नॉन करेंट इन्वेस्टमेंट. तो अगर इस क्वेश्चन में आप देखो तो यू कैन सी दैट नॉन करेंट एसेट्स में कितने आइटम्स हैं? दे आर बेसिकली फोर आइटम्स, लैंड एंड बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी, फर्नीचर एंड पेटेंट्स. सो लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट हमने प्रिपेयर किया था इन द लास्ट वीडियो, एंड यू कैन सी दैट इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के थ्रू हमने लैंड एंड बिल्डिंग को सेल किया था कितने में? 1400. सो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सबसे पहली चीज क्या इंक्लूड होगी? दैट इज सेल ऑफ लैंड एंड बिल्डिंग. अमाउंट कितना होगा? दैट इज अ 1400. इट विल बी शोन एज अ, इट विल बी टेकन एज अ इनफ्लो फ्रॉम द फाइनेंसिंग एक्टिविटी, इनफ्लो फ्रॉम द इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, सॉरी. क्योंकि आपने लैंड एंड बिल्डिंग सेल किया था, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट प्रिपेयर किया था, तो सेल कितना था? 1400. परचेस की वैल्यू कितनी थी? जीरो. यानी कोई परचेस हमने नहीं किया ड्यूरिंग द ईयर. फर्नीचर पे अगर प्लांट एंड मशीनरी पे देखो तो पहले प्लांट एंड मशीनरी कितने की थी? 15000 की. अब कितने की होगी? 17000 की, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. सो प्लांट एंड मशीनरी आपने कितना परचेस किया? It will be taken as the purchase of plant and machinery. Purchase of plant and machinery, that is 2000, and it will be taken as the outflow from the investing activity. उसके बाद next item है, that is the furniture. Previous year भी furniture 4000 था, current year भी furniture कितना है? 4000 है. That's why there is a no inflow and outflow regarding the furniture. पेटेंट्स में अगर हम लोग ध्यान दें तो पेटेंट्स प्रीवियस ईयर था 1000, करंट ईयर है 900. इसका मतलब पेटेंट्स की वैल्यू डिक्लाइन हुई है. तो पेटेंट्स की वैल्यू डिक्लाइन होती है, इसको हम लोग क्या ट्रीट करते हैं? दैट इज अ पेटेंट रिटेन ऑफ. जैसे हम फिक्स एसेट्स पे डेप्रिसिएशन लगाते हैं टेंजिबल, उसी तरह इनटेंजिबल एसेट्स पे हम लोग अमोर्टाइजेशन चार्ज करते हैं. एंड अमोर्टाइजेशन विल बी टेकन एज द non operating expense and non cash expense, and it will be the added to the net profit before tax and extraordinary item. So iska effect hamara investing activity mein nahi padta. So that's why agar hum dekhe to hamara answer kitna aa raha hai? That is a 600 minus, and it will be shown as the, it will be taken as a 600 minus, and it will be
taken as a cash used from investing activities. Okay, so operating का आंसर कितना आया? ऑपरेटिंग का आया 2000 पॉजिटिव में, इन्वेस्टिंग का आंसर है 600 माइनस में. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, द थर्ड एक्टिविटी एंड इट इज द लास्ट एक्टिविटी ऑफ द कैश फ्लो स्टेटमेंट, दैट इज अ फाइनेंसिंग एक्टिविटी. यू नो वेरी वेल फाइनेंसिंग एक्टिविटी में हम लोग क्या इंक्लूड करते हैं. फाइनेंशियल एक्टिविटी इंक्लूड द टू आइटम्स फ्रॉम द बैलेंस शीट. द फर्स्ट वन इज अ शेयर कैपिटल फ्रॉम द शेयर होल्डर फंड. नंबर टू इज नॉन करेंट लायबिलिटी. सो इस क्वेश्चन में आप देखो तो आपको खुद ही क्लियर हो जाएगा कि कंपनी की जो बैलेंस शीट गिवन है उसके अकॉर्डिंग कंपनी का शेयर पहले कितने का था. कंपनी का शेयर कैपिटल था पहले 35,000 का, एंड देयर आफ्टर कंपनी का शेयर कैपिटल कितना हो गया 43,500. सो ड्यूरिंग द ईयर कंपनी ने जितना शेयर इशू किया उसमें एक वैल्यू दी हुई है, दैट इज कंपनी ने क्या किया, ड्यूरिंग द ईयर कैश डिविडेंड पे किया है 3,000 और बोनस शेयर इशू किया है 3,500. बहुत ही ध्यान से समझिएगा, जब भी कंपनी बोनस शेयर इशू करती है तो ये बात अपने माइंड में रख लो कि बोनस शेयर इज अ शेयर विच आर फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी फ्री का शेयर. बोनस शेयर के थ्रू कंपनी क्या करती है, अपने शेयर होल्डर्स को शेयर देती है, वो भी फ्री में. उसके लिए उस कंपनी क्या करती है, अपने शेयर होल्डर से कोई पैसा नहीं लेती. इसका मतलब कंपनी जितना भी शेयर इशू कर रही है अगर उसमें कोई बोनस शेयर का पार्ट है तो उससे कंपनी को कोई कैश इनफ्लो नहीं होगा. कंपनी का शेयर था 10,000, प्रीवियस ईयर करेंट ईयर 15,000 हो गया, और नीचे क्वेश्चन में लिखा है कि कंपनी ने ड्यूरिंग द ईयर बोनस शेयर इशू किया, तो कंपनी का शेयर कैपिटल 5,000 से इंक्रीज तो किया है बट उससे कंपनी के जेब में एक भी रुपए नहीं आया है बिकॉज ऑफ इशू ऑफ बोनस शेयर. इशू ऑफ बोनस शेयर इज एन एग्जाम्पल ऑफ द शेयर इशूड एट फ्री ऑफ कॉस्ट टू द शेयर होल्डर. आप जानते भी हैं बोनस शेयर मतलब फ्री का शेयर, इसके लिए शेयर होल्डर कोई पैसा कंपनी को नहीं देते. दैट्स वाई अगर आप खुद कॉमन सेंस यूज करो तो कंपनी ने ड्यूरिंग द ईयर कितने का शेयर इशू किया. तो अगर आप ऐसे देखें अकॉर्डिंग टू द बैलेंस शीट तो कंपनी का शेयर कैपिटल प्रीवियस ईयर था 35,000 और करेंट ईयर कितना था 43,500. दैट इज तो कंपनी ने ड्यूरिंग द ईयर इशू किया शेयर कितने का, 8,500. ओके, बट उसमें से 8,500 में से बोनस शेयर कितने का है जिसमें कंपनी को कोई पैसा नहीं मिला है. बोनस शेयर है दैट इज एडजस्टमेंट नंबर सी, 3,500 का बोनस शेयर है. तो कंपनी को कितने पैसे मिले होंगे इशू ऑफ शेयर करने पर, कंपनी रिसीव्ड ओनली 5,000 फ्रॉम द इशू ऑफ शेयर. इज दैट क्लियर. यानी कंपनी ने 8,500 के शेयर टोटल इशू किए बट उसमें से बोनस शेयर कितना है 3,500, तो कंपनी को सिर्फ 5,000 रुपए ही मिला होगा नॉर्मली, क्योंकि बोनस शेयर का कंपनी को कोई पैसा नहीं मिलता. ये हो गया इनफ्लो इशू ऑफ शेयर से. और कंपनी ने डिविडेंड भी पेड किया है. कंपनी ने डिविडेंड कितना पेड किया है, कंपनी ने डिविडेंड पेड किया है दैट इज 2,000. सो दिस इज नोन एज द 3,000. इट विल बी टेकन एज द सी, द टोटल ऑफ सी. इट इज टेकन एज द टोटल ऑफ बी एंड दिस इज द टोटल ऑफ ए. ऑपरेटिंग आंसर कितना है 2,000 पॉजिटिव. इन्वेस्टिंग का आंसर कितना आया, इन्वेस्टिंग का आंसर है 600 माइनस. ओके, एंड फाइनेंसिंग का आंसर कितना आया 3,000 पॉजिटिव. इट विल बी टेकन एज अ कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी. आफ्टर कैलकुलेटिंग द ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी, एट लास्ट वी कैलकुलेट द नेट इंक्रीज और डिक्रीज फ्रॉम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट. तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ए प्लस बी प्लस सी तीनों को ऐड कर देते हैं. तो यू कैन सी दैट 2,000 प्लस 3,000 दैट इज अ 5,000. 5,000 में से माइनस कितना करेंगे 600. सो यू कैन सी दैट कंपनी को क्या हुआ है, इंक्रीज हुआ है. इट विल बी शोन एज अ नेट इंक्रीज इन कैश एंड
equivalents A plus B plus C. Okay, that is 2000 plus 3000, 5000 minus 600. 5000 minus 600 is 4000. 400 is a positive. और मैंने शायद ये आंसर शुरू में ही डिस्कस किया था कि इतना ही आंसर आएगा इंक्रीज में. कैसे मैंने बताया था? क्योंकि मैंने बताया था कि इसमें ओपनिंग वाला कैश एंड कैश इक्विवेलेंट ऐड कर दो, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट एट बिगनिंग. बिगनिंग में अगर आप बैलेंस शीट में देखो तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का बिगनिंग का वैल्यू है दैट इज 40,000. सो ऑटोमेटिक आपका आंसर कितना आना चाहिए? 44,400. इट विल बी शोन एज द कैश एंड कैश equivalent at end. So this is your answer, final answer, that is answer kya hai 4400. Actually isme step marking hoti hai, operating correct hona chahiye, investing correct hona chahiye aur financing, teenon pe step hota hai, as well as increase decrease nikalne ka aur presentation ka bhi points isme add kiye jaate hain. So that's why you can see that how we will calculate the cash flow from financing activity, investing activity and operating activity, and thereafter we add all the things and thereafter we find the net increase or decrease in cash and cash equivalent. So usme opening cash and cash equivalent ki value ko add kiya and thereafter we find the cash and cash equivalent at end. Aur usko aap balance sheet se match bhi kara lo. Opening cash and cash equivalent tha 40,000, closing tha 44,400. Okay. So let's we move to the next question. The next question is question number 30, as you can see that on your screen. Sony Limited provides you the following information, and the information are and as well as you have to calculate the cash flow from financing activity. आपको निकालना है cash flow from financing activity. 2 year की information है. 2018 is the current year. 2017 is the previous year. First is equity share capital. 12,50,000 for the current year and 10,00,000 for the previous year. 8% preference share capital, current year 2,00,000, previous year 0. 10% debenture, previous year 3,00,000, current year 0. Investment in share 1,50,000 and 1,00,000. So, पहले तो मैं आपको बता दूं जो investment in share लिखा है 1,50,000 current year और previous year 1,00,000, और ऊपर कह रहा है cash flow from financing activity. तो ये आपको confuse करने के लिए दिया investment in share. अगर आप शेयर में इन्वेस्ट करते हो तो नाम ही क्लियर है, इट इज नॉट रिलेटेड टू द फाइनेंसिंग एक्टिविटी, इट इज रिलेटेड टू द इन्वेस्टिंग एक्टिविटी. दैट्स व्हाई हम लोग क्या इन्वेस्टमेंट इन शेयर को फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करेंगे. इट इज अ पार्ट ऑफ द इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, और इन्वेस्टिंग का आउटफ्लो होगा 50,000, बट इसको हम लोग फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करेंगे. सर बहुत बड़ी चीज पता चल गई हमको, नहीं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं इन्वेस्टमेंट इन शेयर को कैश फ्लो के फाइनेंसिंग एक्टिविटी में दिखा देते हैं इश्यू ऑफ शेयर 50,000. ओके, द नेक्स्ट थिंग इज एडिशनल इंफॉर्मेशन नंबर वन. द एडिशनल इंफॉर्मेशन नंबर वन इज ड्यूरिंग द ईयर 17-18 सोनी लिमिटेड इश्यूड बोनस शेयर इन द रेशियो ऑफ 4:1 बाय कैपिटलाइजिंग रिजर्व. बहुत ही ध्यान से समझिएगा इस चीज. 17-18 का जो ईयर है उसमें कंपनी ने बोनस शेयर इशू किया. बोनस शेयर का मतलब क्या होता है? अभी मैंने जस्ट बताया फ्री का शेयर, यानी बोनस शेयर इशू करने से कंपनी को एक भी रुपए इनफ्लो नहीं होता है कैश का. कंपनी के जेब में एक रुपए भी नहीं आता. जब कंपनी के जेब में एक रुपए भी नहीं आएगा तो कंपनी कैश को कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में फाइनेंसिंग एक्टिविटी में शो करेगी? नहीं करेगी. इसमें रेशियो क्या बोला है? 4:1. 4:1 का मतलब समझ लीजिए, यहां पर हर 4 शेयर पे एक शेयर बोनस मिलेगा. बोनस शेयर देने का तरीका ये होता है कि कंपनी उसके लिए डिसाइड करती है प्रोपोर्शन. 4:1 का मतलब है कि एवरी 4 शेयर कंपनी इशू द बोनस शेयर ऑफ 1. कंपनी इशू 1 बोनस शेयर. यानी अगर कंपनी आपके पास 4 शेयर है तो कंपनी आपको एक फ्री का शेयर देगी, यानी अब आपका शेयर हो जाएगा 5. अब वो जो 4 से 5 शेयर हुआ है ना, उसके लिए कंपनी आपसे 0 रुपए लेगी, यानी 1 रुपए भी नहीं देगी. तो अब आप खुद देख लो कंपनी का जो इक्विटी शेयर कैपिटल है वो पहले कितना था? 10,00,000. अब कितना हो गया? 12,50,000. तो ड्यूरिंग द ईयर कंपनी ने कितना शेयर इशू कर दिया? 2,50,000. अब आपको पता करना होगा कि इस 2,50,000 में कितना बोनस शेयर है और कितना नॉर्मल शेयर है, क्योंकि बोनस शेयर को हमको हम लोग कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इंक्लूड
नहीं, सॉरी, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में हम इंक्लूड नहीं करते हैं। यहां तक मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। सो कंपनी ने कितना शेयर बोनस इशू किया, आप खुद देख लो कंपनी के पास शुरू में शेयर कितना था। कंपनी के पास, आप पहले निकालो नंबर ऑफ इशू बोनस शेयर, कंपनी के पास स्टार्टिंग में था 10 लाख रुपए का शेयर, हर 4 शेयर पे कंपनी कितना शेयर इशू कर रही है बोनस, 1। 4:1 का मतलब क्या होता है, एवरी 4 शेयर पे कंपनी एक बोनस इशू कर रही है। तो 10 लाख रुपीज के शेयर है, 4 रुपीज का 4 शेयर पे एक शेयर है, तो कंपनी कितने शेयर इशू कर रही है, 2,50,000। अब आप खुद देख लो इक्विटी शेयर कैपिटल पहले कितना था 10 लाख, अब हो गया 12,50,000, यानी जो इशू शेयर हुआ है 2,50,000, ऑल द शेयर इज बोनस शेयर, पूरा का पूरा शेयर क्या है, बोनस शेयर। इसका मतलब इसे हम कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इंक्लूड, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करेंगे। सही बात है, 8% प्रेफरेंस शेयर की, तो पहले प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू 0 थी, अब कितनी हो गई, 2 लाख, तो इट विल बी टेकन एज द इशू ऑफ प्रेफरेंस शेयर 2 लाख। इज दैट क्लियर? 10% डिबेंचर पे फोकस करते हैं, क्या लिखा हुआ है, 3 लाख डैश। 3 लाख डैश का मतलब क्या है, पहले डिबेंचर कितने का था, 3 लाख का, अब कितना हो गया, 0, यानी आपने पूरा का पूरा डिबेंचर कितने का रिडीम कर दिया, 3 लाख रुपए का डिबेंचर रिडीम कर दिया। तो आपने रिडम्पशन किया, 10% डिबेंचर कितना, पूरा का पूरा 3 लाख रुपए का, ठीक। और नीचे एडजस्टमेंट नंबर 2 दिया हुआ है, ऑन 10% डिबेंचर वे रिडीम ऑन 1st January 2018 एट अ प्रीमियम ऑफ 5%। रिडेम्पशन किस पे हुआ है, 5% पे, प्रीमियम पे, तो प्रीमियम को हम लोग क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, 5% प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन, तो 3 लाख का 5% कितना आएगा, 15,000। सो रिडेम्पशन की वैल्यू कितनी होगी, 3,15,000। कब रिडेम्पशन किया है, 1st January 2018। कब रिडेम्पशन किया है, 1st January 2018 में आपने क्या किया, रिडेम्पशन की। इज दैट क्लियर? हाँ सर, 1 जनवरी 2018 को रिडेम्पशन किया है, इसका मतलब आपने 17-18 के बीच में रिडेम्पशन किया है। तो रिडेम्पशन कब किया है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, आफ्टर 9 मंथ, 9 महीने के बाद आपने रिडेम्पशन किया है। तो जब भी आप 9 महीने के बाद रिडेम्पशन अगर आपने किया है, इसका मतलब ये है कि आपको उस डिबेंचर पे 9 महीने का इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, यानी आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट पेड ऑन 10% डिबेंचर। कितने का डिबेंचर था, 3 लाख का, कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, 10%, और कितने महीने का आपको इंटरेस्ट देना है, दैट इज 9 मंथ। तो ये आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ये इंटरेस्ट मुझे आएगा 22,500 अप्रोक्सिमेटली आएगा द इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर फॉर 9 मंथ। प्रेफरेंस डिविडेंड क्लियर दिया 8,000, उसको माइनस करेंगे। डिविडेंड रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट, फिर कंफ्यूज कर दिया, एडजस्टमेंट नंबर 4, डिविडेंड रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट, डिविडेंड किस पे मिलता है, इन्वेस्टमेंट पे, आप इन्वेस्ट करते हो तब तो डिविडेंड रिसीव होता है, तो डिविडेंड रिसीव का क्या एडजस्टमेंट मैंने बताया था, डिविडेंड पेड है तो फाइनेंसिंग, डिविडेंड रिसीव्ड है तो इन्वेस्टिंग। इट मीन्स इन्वेस्टमेंट इन शेयर हो चाहे डिविडेंड रिसीव हुआ हो, बोथ आर द पार्ट ऑफ द इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, इट डज नॉट इंक्लूड द कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। सो लेट्स वी मूव टू द होल सॉल्यूशन, मैंने आपको वर्किंग नोट्स बता दिए, अब इसके पूरे सॉल्यूशन की तरफ हम लोग चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैलकुलेट द कितने शेयर बोनस शेयर हमने इशू किए, 10 लाख पे हर 4 पे 1 शेयर इशू कर रहे हैं, तो 2,50,000 के बोनस शेयर इशू कर दिए। डिबेंचर को रिडीम करना है 10% पे, तो 3 लाख, ठीक है, 3 लाख का रिडेम्पशन हो गया, उस पे 5% प्रीमियम है, तो 15,000, यानी अपने टोटली रिडेम्पशन कितने का किया, 15,000। रिडेम्पशन कब किया डिबेंचर का, 1st January को, यानी 9 महीने बाद, तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा डिबेंचर पे कितना, 22,500। ओके, आपको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, 22,500 का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब इसको हम प्रॉपरली कैलकुलेट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट डाउन कैलकुलेशन ऑफ
कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। सो पहले हम लोगों ने क्या इशू किया, बोनस शेयर। कितने का बोनस शेयर इशू किया है, 2,50,000 रुपए का। तो देखो दो ऑप्शन है, या तो यहां लिख दो इशू ऑफ बोनस शेयर, बता दो कि आप तेज हो, एग्जामिनर को बता दो कि आपको सब कुछ पता है, और अमाउंट में लिख दो निल, और ब्रैकेट में लो इशू ऑफ बोनस शेयर ₹2,50,000। तो उसको भी पता चल जाएगा कि आपको पता है कि कंपनी ने 2,50,000 के बोनस शेयर इशू किए, और अमाउंट में लिख दो निल। क्यों? क्योंकि उसको बोनस शेयर को इशू करने से एक रुपया भी नहीं आता कंपनी के पास, तो ये कैश फ्लो में इंक्लूड नहीं होगा इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग एक्टिविटी में, या कहीं भी नहीं होगा। खुद ही सोचो, पैसा ही नहीं आ रहा है तो कैश फ्लो स्टेटमेंट में आ रहा है। कैश फ्लो स्टेटमेंट का मतलब ही है कि कैश आए जाए तभी रिकॉर्ड करना है। बोनस शेयर इशू करने से कंपनी के जेब में एक रुपया नहीं आता है तो क्या मतलब है? ठीक, अब दूसरी बात उसमें क्या था, नंबर सेकंड इज, सो आपने बोनस शेयर इशू किया, उसकी कोई वैल्यू कंसिडर नहीं की। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, आपने प्रेफरेंस शेयर इशू किया था तो उसको कंसिडर करेंगे, इशू ऑफ प्रेफरेंस शेयर। प्रेफरेंस शेयर कितना इशू किया था आपने, यू हैव टू इशू द प्रेफरेंस शेयर, दैट इज बैक। आपके पास क्वेश्चन होगा ऑलरेडी। नेक्स्ट, आपने डिबेंचर को रिडेम्पशन किया था, तो रिडेम्पशन ऑफ 10% डिबेंचर, एंड वॉट इज द अमाउंट ऑफ रिडेम्पशन वैल्यू, दैट इज 3,15,000, एंड इट विल बी टेकन एज द आउटफ्लो फ्रॉम द फाइनेंसिंग एक्टिविटी। देयर आफ्टर इन्वेस्टमेंट इन शेयर, मैंने आपको क्लियरली बताया इन्वेस्टमेंट शेयर कसम खा लो कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, फाइनेंसिंग में मत लिख के आ जाना, नहीं तो एग्जाम में मिलेगा जीरो। फिर आपने इंटरेस्ट कितना पे किया, 22,500, ये भी कंसिडर कर लो। इंटरेस्ट पेड लिखना होगा पूरा डिबेंचर पे, 22,500 ये आउटफ्लो है। और आपने क्या क्या पे किया, डिविडेंड पे किया है किस पे, प्रेफरेंस शेयर पे। डिविडेंड पेड हुआ आपका किस पे, प्रेफरेंस शेयर पे, दैट इज 8,000, ये गिवन है क्वेश्चन में, आप देखना। और आपको डिविडेंड रिसीव्ड हुआ है, बट यू नो वेरी वेल, यू आर अ वेरी गुड पर्सन, यू आर अ वेरी इंटेलिजेंट पर्सन, कि डिविडेंड रिसीव्ड इज नॉट अ पार्ट ऑफ फाइनेंसिंग एक्टिविटी, इट इज अ पार्ट ऑफ द इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, दैट्स व्हाई इट विल नॉट इंक्लूड इन द कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। तो उसमें एड और लेस कर लो, फाइनली ये आंसर आपका आएगा, द आंसर इज 1,45,500। आई होप द आंसर इज करेक्ट, 1,45,500 इन नेगेटिव। एंड जब भी आंसर नेगेटिव में आता है तो हम लोग क्या कहते हैं, दैट इज नोन एज द कैश यूज फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। ओके, सो लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। एज यू कैन सी दैट ऑन स्क्रीन, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज इलस्ट्रेशन नंबर 26। फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर द कैश फ्लो स्टेटमेंट ऑफ एसके लिमिटेड फॉर द ईयर एंडेड 31st March 2019 यूजिंग द इनडायरेक्ट मेथड। And the information are share capital 35,000, statement of PL 3,500 and 500. 2018 is the current year, 2018 is the previous year, 2019 is the current year. Secured loan 0 and thereafter 20,000, creditor 7,000 and 19,500, tax payable. Tax payable is known as the provision for tax. Previously year आपका tax payable था 500, current year आपका tax payable है 1500. So the opening balance of provision for tax is 500, current year provision for tax is 1500. And asset size, non-current assets 25,000 and 45,500, that is the plant and machinery. Inventory 7,500, 20,000, debtors 2,500 and 10,000, prepaid expense 1,000 and 2,000, and cash and cash equivalent 10,000 and 3,500. तो इसका आंसर कितना आएगा, 10,000 एंड 3,500 का डिफरेंस कितना आ रहा है, दैट इज 6,500, और वो भी नेगेटिव में। तो इसका आंसर आएगा नेट डिक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट 6,500। आंसर तो आपको पता ही चल गया। अब आपको ऑपरेटिंग इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग सब कुछ निकालना पड़ेगा। सर इस क्वेश्चन में बस बैलेंस शीट दिया है, नहीं, इस क्वेश्चन में स्टेटमेंट ऑफ पीएल भी छोटा सा बना के दिया हुआ है। छोटा सा बनाने का मतलब है छोटी सी इंफॉर्मेशन उसकी दी हुई है, उसको भी देख लें आप लोग। एंड द स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट फॉर द ईयर एंडिंग 31st March 2019, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 50,000, लेस परचेज 49,500, चेंज इन इन्वेंटरी
चेन इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या होता है, ओपनिंग माइनस क्लोजिंग. सो द ओपनिंग इन्वेंट्री इज 7500, क्लोजिंग इन्वेंट्री इज 20,000. दैट्स व्हाई योर चेंज इन्वेंट्री इज 12,500 नेगेटिव एंड योर ग्रॉस प्रॉफिट इज 13,500 लेस एक्सपेंसेस. एक्सपेंसेस में कौन कौन से एक्सपेंसेस माइनस है, ये आपको हेल्प करेंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में. जनरल एक्सपेंस ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस होता है. डेप्रिशिएशन इज नॉन कैश एक्सपेंस. डेप्रिशिएशन कितना चार्ज हुआ ड्यूरिंग द ईयर, 4,000. तो करेंट ईयर का डेप्रिशिएशन कितना है, 4,000. टैक्सेस कितने हैं, 2,000. सो प्रीवियस ईयर का टैक्स, करेंट ईयर का टैक्स दिया हुआ है, साथ ही साथ आपको पीएल अकाउंट से कितना टैक्स बनाया, यानी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेड. इट इज नोन एज द टैक्सेस मेड. याद है आपको मैंने बोला था क्वेश्चन में ओपनिंग प्रोविजन फॉर टैक्स दिया हो, क्लोजिंग प्रोविजन फॉर टैक्स दिया हो, साथ ही साथ टैक्स मेड या पेड दे दिया हो. तो मेड की हेल्प से पेड निकालेंगे और पेड की हेल्प से मेड निकालेंगे टैक्स का अकाउंट बना के. आपकी नेट प्रॉफिट कितनी हो गई, 2,000. उसके बाद नीचे देखो क्या लिखा है, बैलेंस ऑफ प्रीवियस ईयर नेट प्रॉफिट इज 3,500, करेंट ईयर प्रॉफिट इज 2,000, सो टोटल प्रॉफिट इज 5,500. एंड उसमें आपने डिविडेंड ऐड किया है, डिविडेंड लेस किया है. इस साल का डिविडेंड आपने कितना पे किया है, 500. सो योर फाइनली प्रॉफिट इज 5,000. आपकी प्रॉफिट कितनी है, 5,000. सर ये 5,000 प्रॉफिट है. अब आप ये बताओ हमको कि सबसे पहले ऑपरेटिंग एक्टिविटी निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होगा. सबसे पहले मैं ऑपरेटिंग एक्टिविटी निकालने के लिए चाहिए होगा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्रॉर्डिनरी आइटम. सो उसमें हम लोग क्या देखेंगे, उसमें हम लोग प्रीवियस ईयर का नेट प्रॉफिट और करेंट ईयर का नेट प्रॉफिट बैलेंस शीट से देखना पड़ेगा. प्रीवियस ईयर का नेट प्रॉफिट, अब देखो मैंने दोनों तरीके से मैं बता रहा हूं. बैलेंस शीट से अगर आप नेट प्रॉफिट लोगे तो भी आंसर सेम आएगा, और नेट प्रॉफिट से लोगे तो कितना आएगा, 2,000. यू कैन सी दैट टैक्स कितना है, 2,000. और करंट ईयर आपने टैक्स कितना पे किया है, 2,000. इज दैट क्लियर. थोड़ा सा शीट अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज प्रीवियस ईयर 5,000, प्रीवियस ईयर इज नेट प्रॉफिट कितना था, टोटल दिया हुआ है आपका प्रीवियस ईयर का नेट प्रॉफिट इज 3,500. और करेंट ईयर आपकी नेट प्रॉफिट कितनी हो गई, 5,000. अगर आप देखो जो नीचे टेबल बना के दिया है, सरप्लस ऑफ स्टेटमेंट ऑफ पीरियड, प्रीवियस ईयर की प्रॉफिट थी 3,500, करेंट ईयर की प्रॉफिट कितनी हो गई, 5,000. सो ड्यूरिंग द ईयर आपने कितना प्रॉफिट अर्न किया, 1,500. 5,000 माइनस 3,500. ओके, ओपनिंग बैलेंस ऑफ प्रॉफिट इज 3,500, क्लोजिंग बैलेंस ऑफ द प्रॉफिट इज 5,000. सो ड्यूरिंग द प्रॉफिट कितना हो गया, 1,500. इसमें क्या क्या ऐड करते हैं, तीन चीजें तो एकदम याद रख लेना है. कौन कौन सी, ट्रांसफर टू रिजर्व, प्रोविजन फॉर टैक्स मेड ड्यूरिंग द ईयर, और नंबर थर्ड इज डिविडेंड पेड. तो उसमें प्रोविजन फॉर टैक्स मेड दिया है, हाँ सर पीएल अकाउंट में दिया है प्रोविजन फॉर टैक्स मेड. करेंट ईयर में हमने कितना प्रोविजन फॉर टैक्स मेड किया है, 2,000. हमने डिविडेंड पेड कितना किया है, हमने डिविडेंड पेड किया है 500. सो टोटल कितना है, 2,500. सो कितना आ गया है, 4,000. इज दैट क्लियर. यानी नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्रॉर्डिनरी आइटम कितना है, 4,000. कहां से मैंने निकाला ये वैल्यू, दिस वैल्यू विल बी एक्सपेक्टेड फ्रॉम द बैलेंस शीट. अब मैं पीएल अकाउंट से बना के दिखाता हूं. आप क्या करो, नेट प्रॉफिट ले लो पीएल अकाउंट से. पीएल अकाउंट कहां दिया है, तीन बॉक्सेस दिए थे ना क्वेश्चन में, पहला बैलेंस शीट, दूसरा स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, और तीसरा सरप्लस ऑफ स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट. जो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट है उसमें प्रॉफिट कितनी दिख रही है, नेट प्रॉफिट. वो नेट प्रॉफिट क्या है, आफ्टर टैक्स है सर. कितना टैक्स है, 2,000. बट यू नो वेरी वेल आप कौन सा नेट प्रॉफिट लेते हैं, बिफोर टैक्स. आफ्टर टैक्स नहीं, बिफोर टैक्स. तो उसमें क्या करोगे, ऐड कर दोगे. क्या ऐड कर दोगे, प्रोविजन फॉर टैक्स मेड. कितना, 2,000. कितना आ गया, 4,000. दिस इज नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स. सो यू कैन सी दैट कि कांच किसर से भी पकड़ो, चाहे लेफ्ट हैंड साइड से चाहे राइट हैंड साइड से, आंसर सेम आएगा, उसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं आएगा. तो अगर स्टूडेंट्स आप ये मेथड से भी प्रॉफिट निकाल लो ऑपरेटिंग एक्टिविटी के, ये भी दोनों सेम आएगा. सो दिस इज अ बिगनिंग पॉइंट, क्योंकि ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सबसे पहले आपको क्या चाहिए होता है, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम. तो आई होप पहला पार्ट आपने क्लियर कर लिया कि 4,000 आएगा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम.
दूसरी बात मैं करता हूं, जो क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि प्रोविजन फॉर टैक्स इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। तो प्रोविजन फॉर टैक्स में अगर आप देखो तो उस क्वेश्चन में टैक्स टेबल का ओपनिंग भी दिया था, टैक्स टेबल का क्लोजिंग भी दिया था। सो यू हैव टू कैलकुलेट द प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट, या ऐसे हम लोग बोल सकते हैं टैक्स पेबल अकाउंट भी। सो टैक्स पेबल प्रीवियस ईयर में कितना था आपके ऊपर? ओपनिंग बैलेंस था टैक्स पेबल का दैट इज 500 और करेंट ईयर में है 1500। ओके, सो दिस इज प्रीवियस ईयर एंड करेंट ईयर। आपको क्वेश्चन में क्या दिया है? प्रोविजन फॉर टैक्स मेड। मेड कैसे पता चला कि सर वो मेड है? क्योंकि वो पीएल अकाउंट से, जो भी चीजें टैक्स का एडजस्टमेंट हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से करते हैं, इट विल बी शोन एज अ मेड, बिकॉज मैंने आपको यहां बताया था अकाउंट में बाई स्टेटमेंट ऑफ पीएल इट विल बी टेकन एज अ मेड। प्रोविजन फॉर टैक्स मेड ड्यूरिंग द ईयर। हम हर साल टैक्स के लिए प्रोविजन बनाते हैं, यू नो वेरी वेल अकॉर्डिंग टू द कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट, कि फ्यूचर में हमारे पर कोई लाइबिलिटी है तो उसके लिए अभी से क्या करना चाहिए, हमें प्रोविजन करते रहना चाहिए। तो प्रोविजन कितने का बनाया इस साल हमने? 2000 रुपीज का। तो इधर आया 2500, इधर कितना आया 1500। सो हमने इस साल कितना टैक्स पे किया? 1000 टू बैंक। सो ड्यूरिंग द ईयर हमने इनकम टैक्स कितना पे किया? 1000। सो इस क्वेश्चन में दो इंपॉर्टेंट बात थी, पहला नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम निकालना, दूसरा प्रोविजन फॉर टैक्स पेड निकालना। मेड को आपने ऐड कर दिया है ऑलरेडी, नेट प्रॉफिट बिफोर आफ्टर टैक्स में 2000 ऐड हुआ है ना, तब ने जाके 4000 आया है, और उसके बाद इसको 1000 को क्या करना है? कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में से माइनस कितना होगा? ओनली 1000। कितना माइनस होगा? 1000। दिस इज इनकम टैक्स पेड। ओके, सो आई होप टुडे वी क्लियर ऑल द टॉपिक्स वेरी इजली, एंड आई रिक्वेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट प्लीज सॉल्व दिस क्वेश्चन इन योर कॉपी एंड सेंड मी द रिस्पॉन्स ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।